गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू द कोर्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क्स फॉर थर्ड ईयर सिक्स सेमेस्टर। एम नेहा शर्मा, असिस्टेंट प्रोफेसर एट डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग एट इंजीनियरिंग कॉलेज झालावाड़। सो लेट्स गेट स्टार्टेड टुडेज क्लास। सो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट क्वालिटी ऑफ सर्विस। सो क्वालिटी ऑफ सर्विस इज अ क्वालिटी ऑफ अ वेरी स्मूथ फ्लो। सो क्वालिटी ऑफ सर्विस कैरेक्टरिस्टिक्स आर बेसिकली for the flow, what are the things that we need? Suppose we have a sender and a receiver, we have a link, and we want to send these files. The files can be your document file, audio file, video file, or video conferencing is going on between the two parties, host A and host B, like that. So we want it to be an uninterrupted display and an uninterrupted communication. All right, so a very smooth flow is defined and it is being characterized by the four things. First one is your reliability. All right, so we'll discuss the reliability. So the lack of reliability means that the packets are lost or an acknowledgement has been lost and it requires the retransmission. All right, so like few files like the file transfer or your internet access or your email services, these are very important and very reliable data that cannot be lost, and they are in much more priority than your video conferencing sort of. So these applications have to be much more reliable. All right, next one is your delay. So source to destination delay is what we are talking about here. So your video conferencing, your audio conferencing or your telephony, these if such services are there, then we do not want delay in this. We want minimized delay, otherwise the communication will hamper between the two host or between the two people. So they are of much more priority here. So we need minimum delay in this. Next one is your jitter. So jitter is basically what? It is variation in delay for packets belonging to the same flow. All right. So like I'm explaining this. Suppose we have the three packets that are being sent from host 1 to host B. So your first packet sent is received at 31 seconds. So the number I have written here is basically the timing at which it is being sent or received at 31 seconds. The second packet sent at host A at 2 seconds, sent at 2 seconds, has been received at host 2 at host B at 32 seconds. Third one sent at 3 seconds are received at 33 seconds. So you can see here that there is a 30-second delay, means the delay is constant for all the three packets. It is constant. It is same delay. But if there is a case like the three packets send at 1 second, 2 second or 3 second are received at 28 second, 25 second and then 30 second. You can see the difference in three packets like red, blue and green. All right. If they are received at different times like 28, 25 and 30 seconds, means the delay is not constant. The delay is variable here. So this problem is of jitter. If such thing happens, then you must have felt this thing while doing a video calling. Sometimes the video freezes and audio is continuous. All right. Or sometimes what happens ki एकदम से एकदम जल्दी जल्दी वीडियो आने लग जाता है वाइल डूइंग द वीडियो कॉलिंग, है ना? या तो एकदम फ्रीज हो गया स्क्रीन या फिर बहुत जल्दी जल्दी एक साथ आ जाएगा. तो उस वो क्या है, जिटर का केस है कि उसके अंदर वेरिएबल डिले मिल रहा है हमको. ठीक है, तो जितना ज़्यादा जिटर होगा उतना ज़्यादा वेरिएबल डिले मिलेगा हमें इन रिसीविंग द पैकेट्स एट अनादर एंड. ऑल राइट, सो ये जिटर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है जब हम ऑडियो, जैसे हम कॉन्फ्रेंसिंग, ऑडियो वीडियो कॉलिंग, इन सब की अगर जब हम बात करते हैं बेसिकली मल्टीमीडिया ट्रांसमिशन के लिए, तो जिटर हैज़ बिकम वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक टू कंसिडर. ऑल राइट, सो यस, वी हैव टू बी अलर्ट फॉर
this audio and video files. Next one is your bandwidth. So in bandwidth, if you are sending a document file, it requires a low bandwidth. But if you are having a video calling here, if you are having a video calling here, that means it requires very high bandwidth. ठीक है, तो अलग अलग एप्लीकेशन का अलग अलग बैंडविड्थ रिक्वायरमेंट होती है ना. तो वीडियो कॉलिंग के लिए इवन इफ यू आर रिफ्रेशिंग इट, वेरी हाई बैंडविड्थ इज रिक्वायर्ड. ठीक है, फिर उसके अंदर लाइक इफ यू वांट टू स्ट्रीम एट वेरी गुड डेटा स्पीड, ठीक है, तो फिर उसके अंदर 720p पे आप अगर देख रहे हो, 480 या 360 पे देख रहे हो, तो उतना उतना वीडियो क्वालिटी कम होता जाएगा, बैंडविड्थ कम होता जाएगा. वाइल जैसे डॉक्यूमेंट फाइल भेजना है, कोई ईमेल भेजना है, उसके अंदर आपका कम बैंडविड्थ रहेगा तो भी चल जाएगा, तो भी इट कैन बी सेंड. सो दीज आर द फोर कैरेक्टरिस्टिक्स. नेक्स्ट इज टेक्निक्स टू इम्प्रूव योर क्वालिटी ऑफ सर्विस. फर्स्ट वन इज योर शेड्यूलिंग. इन शेड्यूलिंग वी हैव दीज थ्री टाइप्स लाइक फीफो क्यू, प्रायोरिटी क्यू, वेटेड फेयर क्यू. नेक्स्ट वन इज योर ट्रैफिक शेपिंग. So in this we have leaky bucket and token bucket. The third one is your resource reservation and the fourth one is your admission control. So in scheduling, what is happening is packets from different flow arrive at switch or router for processing. Okay. So a good scheduling techniques treat the different flow in fair and appropriate manner. So in scheduling, we have three types like FIFO queue, priority queue, weighted queue. Basically, it deals with the queuing. In traffic shaping, like it is a mechanism to control the amount and rate of the traffic sent to the queue. In this, we have a leaky bucket and token bucket. The other two are resource reservation and admission control. We'll discuss about all these four techniques to improve your quality of service in detail in next coming slides. So first one is your scheduling and this one is your FIFO queue. FIFO is first in first out queue. So as you can see the algorithm here, if the queue is full, then the new packet that is coming, it is being discarded, and if it is not full, it is sent to your processor, and then or to the next node. The next node can be the waiting queue for a switch or a router. So if your arrival rate is more than your processing rate, that means the new packets that are coming, so it has to be discarded. All right. So next one is your priority queue. So packets are first assigned to a priority class. You can see here. This one is of high priority and it is of low priority waiting area. So they are being assigned according to the priority, and each priority class has its own queue. You can see here that we have two. So those packets which are in higher priority, they are being processed first. Wo pehle process honge, low priority wale baad mein process honge. To kya hai iske andar ki एक तो एडवांटेज ये है कि जैसे कुछ सर्विसेज है, मल्टीमीडिया सर्विसेज है, जिसमें हम चाहते हैं कि वी डू नॉट अफोर्ड एनी सॉर्ट ऑफ डिले इन दैट, लाइक जैसे प्रीवियस केस में मैंने डिस्कस किया था. तो उसमें क्या है, जो मल्टीमीडिया सर्विसेज जो होंगी, जो उनके पैकेट्स होंगे, उनका डेटा होगा, वो हाई प्रायोरिटी में जाएगा, एंड इन दिस वे इट इज बीइंग प्रोसेस फर्स्ट, और हम उसका डिले कम कर सकते हैं. ठीक है, बट अब इसमें एक कंडीशन आएगा कि अगर हमारे पास कंटिन्यूसली हाई प्रायोरिटी ऑफ डेटा आ रहा है, तो इट विल बीइंग स्टोर्ड इन दिस क्यू, और जो लो प्रायोरिटी वाला है वो प्रोसेस ही नहीं हो पाएगा, इट विल बी स्टैग्नेंट हियर. वो प्रोसेस ही नहीं हो पा रहा, हर बार हाई प्रायोरिटी डेटा आ रहा है, वो जा रहा है, प्रोसेस हो रहा है, और यहाँ पे लो प्रायोरिटी डेटा जो है वो स्टैग्नेंट है. तो इस प्रोसेस को बोलते हैं कि इसको टाइम ही नहीं मिल रहा प्रोसेस होने का लो प्रायोरिटी को, तो उसमें स्टारवेशन का प्रॉब्लम हो जाता है. सो वी कॉल दिस एज अ स्टारवेशन प्रॉब्लम. ऑलराइट, सो इसको सॉल्व करने के लिए वी हैव अनदर शेड्यूलिंग टेक्निक नोन एज वेटेड फेयर क्यू. अब इसके अंदर क्या है कि अगेन वी आर प्रायोरिटी तो ऑब्वियसली विल कंसिडर कि जो भी पैकेट्स आ रहे हैं, जो भी डेटा हमें रिसीव हो रहा है, वो हम अलग अलग वेट्स के कारण, अलग अलग वेट्स की अलग अलग प्रायोरिटी होगी,
उसके अकॉर्डिंग उसको, सो जितना ज्यादा वेट होगा उतना ज्यादा उसका प्रायोरिटी होगा, ठीक है? तो उस अकॉर्डिंग हम उनको क्लासिफाई कर देंगे, ठीक है? देन वी हैव दिस राउंड रॉबिन सॉर्ट ऑफ स्विच. तो जैसे सपोज इसका तीन वेट है, इसका हाईएस्ट प्रायोरिटी है, तो यहाँ के तीन पैकेट्स आ जाएंगे. देन दिस क्लॉक टाइमर विल गो राउंड रॉबिन फैशन में. देन जिसका दूसरे का जितना कम होगा, देन इट विल गो टू द नेक्स्ट वन एंड देन नेक्स्ट. तो इस वे में पैकेट्स प्रोसेस होंगे आपके, ठीक है? तो ये जो टेक्निक्स थी, ये सब शेड्यूलिंग वाली टेक्निक्स थी. नेक्स्ट जो टेक्निक्स है हमारी, वो है ट्रैफिक शेपिंग की. सो द फर्स्ट वन इज योर लीकी बकेट. सो इन लीकी बकेट व्हाट इज हैपनिंग कि वी हैव टेकन वन सिंपल एग्जांपल कि लाइक यू हैव अ बकेट हेयर. यू हैव अ बकेट हेयर, तो उसके अंदर इवन दो जो टैप से जो वाटर आ रहा है वो किसी भी रेट का हो सकता है. वो ज्यादा भी आ सकता है, कम भी आ सकता है, बहुत तेज फ्लो भी हो सकता है, या एकदम ड्रिजलिंग भी आ सकता है उसके अंदर जो वाटर फ्लो है फ्रॉम टैप. बट क्या हमने बकेट में नीचे एक होल किया हुआ है, तो द वाटर विच इज कमिंग आउट थ्रू दिस होल, इट इज एट अ कॉन्स्टेंट रेट, प्रोवाइडेड कि आपकी बकेट एम्प्टी नहीं होनी चाहिए, इट हैज टू बी फिल्ड. सो व्हाट इट इज डूइंग कि जो भी हमारे पास बर्स्टी डेटा आ रहा है एट वेरिएबल रेट, इट इज बीइंग चेंज्ड इनटू अ फिक्स्ड रेट एंड अ फिक्स्ड फ्लो. ऑलराइट, तो इसके अंदर क्या है कि इफ अ बकेट हैज अ स्मॉल होल एट द बॉटम, द वाटर लीक्स फ्रॉम द बकेट एट अ कॉन्स्टेंट रेट एज लॉन्ग एज देयर इज वाटर इन द बकेट. द इनपुट रेट कैन वेरी बट आउटपुट रेट रेट इज कॉन्स्टेंट हेयर. ऑलराइट, तो इसको एज एन एल्गोरिथम यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है कि पैकेट्स आर कमिंग एट अनरेगुलेटेड फ्लो एंड यू हैव अ लीकी बकेट इंटरफेस एल्गोरिथम हियर एंड आफ्टर दैट वी आर गेटिंग अ वेरी रेगुलेटेड फ्लो. ऑलराइट, तो इसको हम ट्रैफिक शेपिंग बोलते हैं, डेटा ट्रैफिक शेपिंग बेसिकली. सो लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है कि दिस इज अ वेरी यू नो आइडियल सॉर्ट ऑफ केस कि जब इसके अंदर एक कंडीशन कंसिडर नहीं किया है कि जब हमारा हमारे पास जो होस्ट है अगर वो आइडल हो जाता है, मींस यहाँ पे पैकेट्स ही उसके पास रिसीव नहीं हो रहे हैं, तो क्या होगा कि एक टाइम के बाद वो बकेट एम्प्टी हो जाएगा. बकेट एम्प्टी हो जाएगा तो वो वाला कंडीशन में एकदम से अगर फिर बर्स्टी फ्लो आया तो देन इट विल नॉट रेगुलेट दिस थिंग. तो वो वाला कंडीशन इसके अंदर कंसिडर ही नहीं किया हुआ, तो उसको यू नो इम्प्रूव करने के लिए वी हैव अनादर वन इज नोन एज योर टोकन बकेट. तो उसके अंदर क्या हो रहा है कि इट अलाउज द आइडल होस्ट टू एक्यूमुलेट क्रेडिट फॉर द फ्यूचर इन फॉर्म ऑफ अ टोकन्स. सो इन द फॉर्म ऑफ टोकन्स वी आर ए, सो वन टोकन इज एडेड टू द बकेट एवरी टाइम टी द बकेट होल्ड्स द टोकन्स एंड देन आफ्टर दिस इज लाइक बिफोर एंड देन आफ्टरवर्ड्स क्या है आफ्टर अप्लाइंग दिस वी आर गेटिंग अ रेगुलेटेड फ्लो हेयर. ऑल राइट, सो फॉर ईच टिक्स ऑफ क्लॉक लाइक यू हैव सीन यू कैन सी हेयर वन टोकन एडेड पर टिक. ओके, सो फॉर ईच टिक ऑफ क्लॉक क्लॉक द सिस्टम सेंड एन टोकन्स टू द बकेट. इट विल सेंड एन टोकन्स टू दिस बकेट. द सिस्टम रिमूव्स वन टोकन फॉर एवरी सेल ऑफ डेटा सेंड. सो लाइक इफ यू हैव लाइक एन इज 100, सो लाइक वन फॉर वन टिक वी आर हैविंग 100 टोकन्स, फॉर 100 टिक्स वी आर लाइक 10,000 टोकन्स. सो यू नो होस्ट कैन यूज ऑल दीज टोकन्स इन वन टिक. टिक मीन्स वन क्लॉक टिक. ओके, सो इट कैन यूज ऑल दोज 10,000 टोकन्स इन वन टिक और लाइक इन 1,000 टिक्स विथ 10 सेल्स पर टिक. सो इसका मतलब ये है कि अगर हमारे पास बर्स्टी डेटा भी आ रहा है देन ऑल्सो इट कैन रेगुलेट द फ्लो, अनलेस एंटिल आपका बकेट एम्प्टी नहीं होना चाहिए. सो इट इज इम्प्लीमेंटेड विद अ काउंटर हेयर, इट इज बिंग इम्प्लीमेंटेड विद अ काउंटर. सो इट इज योर काउंटर इज इनिशियलाइज एंड योर टोकन इज इनिशियलाइज एट 0. सो एज विद द इंक्रीज इन टिक योर टोकन इंक्रीजेज एंड योर काउंटर इज विल ऑल्सो इंक्रीज. सो वंस द डेटा यूनिट इज सेंड योर काउंटर इज डिक्रीज
and if your counter becomes zero, that means there is no data is being sent. Next is your resource reservation. So in this, the flow of data needs resources such as buffer, bandwidth, CPU, time, and others. The quality of service is improved if these resources are reserved beforehand. It has to be reserved before. Next one is your admission control. So admission control refers to the mechanism used by a router or a switch to accept or reject a flow based on predefined parameters called your flow specifications. Before a router accepts a flow for processing, it checks the flow specification to see if its capacity in terms of bandwidth, buffer size, CPU speed, etc., and its previous commitments to other flow can be handled. Can handle the new flow. So before starting the flow, it check all the other things. It checks other things. Its capacity, its processing before admitting it. Okay. So that is all for your quality of service. Thank you so much.